हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही अमेजिंग रेसिपी, रेस्टोरेंट स्टाइल वेज मंचूरियन। बहुत सारे लोगों का कहना होता है कि घर पर परफेक्ट क्रिस्पी मंचूरियन बॉल्स और थिक फ्लेवरफुल ग्रेवी कैसे बनाएं। तो आज मैं आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिंपल तरीके से सब कुछ एक्सप्लेन करूंगी। ये रेसिपी बिगिनर्स के लिए भी बहुत ही इजी है और रिजल्ट एकदम मार्केट स्टाइल जैसा आता है। इंग्रेडिएंट्स भी बहुत बेसिक है जो घर पे आसानी से मिल जाते हैं। तो वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं बनाना। यहाँ पे मैंने सब्जियां ली हैं, आप अपने मनपसंद की कोई भी सब्जियां ले सकती हैं। आपके पास जितनी सब्जियां आप उतनी ऐड कर सकते हैं। ये मैंने चॉपर में चॉप कर ली है सारी सब्जियां, आप ग्रेट भी कर सकते हैं। ये मैंने अदरक यहाँ पे ग्रेट करके डाल दिया है। यहाँ पे शिमला मिर्च लिया है मैंने, इसको चॉपर में भी आप साथ में ही मिला के चॉप कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ऑनियन लिया है, उसको भी चॉप कर लिया, उसको भी ऐड कर देंगे। लहसुन मैंने बारीक कट कर लिए थे, उसको भी ऐड कर दिया है। और यहाँ पे कॉर्नफ्लोर 1 चम्मच डाला है बड़ा, और 1 बड़ा चम्मच मैदा डाला है। इस सबको मिक्स कर लेंगे। और फूड कलर थोड़ा सा डाला है, साल्ट डाला है टेस्ट अकॉर्डिंग, और चिली डाला है। चिली आप अगर ग्रीन चिली काट करके डालना चाहते हैं तो काट करके डाल दीजिए, वरना रेड चिली डाल दीजिए आप। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। बॉल्स बन के रेडी हो गए हैं। अब एक पैन में ऑयल डालेंगे, तेल गर्म होने पर इसमें हम अपने मंचूरियन बॉल डाल देंगे। एक एक करके हम मंचूरियन बॉल्स अपने डाल देंगे और इसको दोनों साइड से अलट पलट गोल्डन फ्राई कर लेंगे। कुछ लोगों को ये बनाना बहुत ही मुश्किल लगता है, बट इट्स अ वेरी इजी। घर के कुछ बेसिक से इंग्रेडिएंट से ही बन जाता है। इसको बनाने में टाइम नहीं लगता है। हाँ, थोड़ा चॉपिंग में टाइम लगता है, बट हम मैनेज करेंगे तो वो हो जाता है। सी गाइस, कितना खूबसूरत कलर आ गया है और ये बहुत ही क्रिस्पी बन के रेडी हुआ है। अब हम ये सारे बॉल्स को निकाल लेंगे एक प्लेट में। अब इधर एक पैन में मैंने ऑयल डाला है, उसमें जिंजर और गार्लिक डालेंगे। ये मैंने चॉप कर लिया है इसको। इसमें मैंने गाजर ली है, बारीक कट की है, और शिमला मिर्च कट की है, और प्याज लिया है, उसको भी बारीक मैंने चॉप कर लिया है। इस सारी सब्जियों को मैंने डाल दिया है। थोड़ी देर सौटे करेंगे, इसको पकाएंगे नहीं, बस थोड़ी देर सौटे करेंगे। और उसमें मैंने सोया सॉस डाला है 2 स्पून, विनेगर डाला है 1 स्पून, टोमेटो सॉस डाला है 1 स्पून, और यहाँ पे मैंने मंचूरियन मसाला डाला है 2 स्पून, और थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया इसमें। और हम इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। अगर आप ये ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप सॉस वगैरह कम या ज़्यादा कर सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पे हम मंचूरियन बॉल डाल देंगे। आपको ग्रेवी कैसी रखनी है आप उसी हिसाब से गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा। मैं यहाँ पे ड्राई मंचूरियन बना रही हूँ, तो मैं इसे थोड़ा सा ड्राई कर लूँगी। यहाँ पे मैंने लेमन डाला है और साल्ट डाला है। साल्ट मैंने थोड़ा सा ही ऐड किया क्योंकि सॉस में ऑलरेडी थोड़ा नमक सा रहता है। यहाँ पे मैंने कोरिएंडर लीव्स डाल दिया है कट करके। ये ग्रेवी हमारी ठीक हो गई है। अब हम इसी स्टेज पे गैस बंद कर देंगे। अगर आप लोगों को ग्रेवी इसमें चाहिए तो आप गैस का फ्लेम अपने हिसाब से बंद कर सकते हैं। अब इसको मैं प्लेट में निकाल लूँगी और इसमें गार्निश कर दूँगी। ये रही हमारी मंचूरियन बॉल रेडी। पूरा रेस्टोरेंट फील घर पे। अब मैं इसको गार्निश कर लूँगी। यहाँ पे मैंने कैरेट लिए और कैबेज लिए हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी जल्दी से लाइक और कमेंट कर दीजिए। आप लोगों को ऐसे ही मज़े मज़े की रेसिपी मिलती रहेगी। फिर मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।